खांसी से सिर्फ 1 मिनट में राहत पाएं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, बदलते मौसम में कई बीमारियां हमें लग जाती हैं। उन बीमारियों में से एक है खांसी। खांसी सुनने में जितनी आम समस्या लगती है, उतनी ही परेशानी पैदा कर देती है। कई बार खांसी की वजह से लोग रात में सो ही नहीं पाते, क्योंकि ये रात में काफी बढ़ जाती है। ऐसे में लोग क्या करते हैं, वो कफ सिरप पी लेते हैं। लेकिन दोस्तों, इस कफ सिरप को पीने से कई नुकसान भी हो जाते हैं। दरअसल कफ सिरप में कुछ ऐसी चीजें मिली हुई होती हैं, जिसकी वजह से आपको हल्का नशा होने लगता है, जिसके पीने के बाद आप कुछ काम नहीं कर पाते। यहाँ तक कि रात को कफ सिरप पिएंगे तो अगले दिन सिर भारी भी रह सकता है। तो फिर ऐसे में क्या किया जाए, किस एक नुस्खे से हमारी ये प्रॉब्लम दूर हो सकती है? दोस्तों, हम आपको एक ऐसा नेचुरल तरीका बताएंगे जिसका प्रयोग करने से आपकी जो खांसी है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। एकदम से आपकी रुक जाएगी खांसी और आप परेशान भी नहीं होंगे। दोस्तों, हम सभी के घरों में लौंग तो होती ही है। बस फिर जब आपको खांसी आए तो आपने कफ सिरप तो नहीं लेना, बल्कि इसकी जगह आप लौंग की सहायता लें। आपने क्या करना है, चिमटे की मदद से लौंग को सीधे ही आग में भून लेना है। आप ज्यादा तो भूने नहीं इसको, नहीं तो वो जलकर राख हो जाएगी। दोस्तों, जब आप इसको भूनेंगे तो ये हल्की सी फूल जाती है। आपने एक बार में ही 3 से 4 लौंग लेनी है, वो भूननी है और उसे चबाना है। ये थोड़ी सी तीखी तो जरूर लगेगी, लेकिन आपको महसूस होगा कि अगले ही मिनट खांसी कम हो जाएगी, आपकी खांसी बंद हो जाएगी और आप राहत की सांस लेंगे। लौंग में दोस्तों एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं, जो खांसी और देर तक खांसी होने से पैदा हुए गले में दर्द को भी आराम कर देती हैं। साथ ही लौंग में मौजूद इजेनॉल के कारण लौंग बलगम हटाता है और शरीर को गर्माहट देता है। आप 2 से 3 बार एक दिन में भुनी हुई लौंग खा सकते हैं। दोस्तों, खांसी के लिए भुनी लौंग खाना एक घरेलू नुस्खा है। ये जरूरी नहीं है कि ये सबको सूट कर जाए। इसको लेने से पहले आप एक बार आजमा कर जरूर देखें, क्योंकि हमारे सब लोगों की जो तासीर होती है वो अलग अलग होती है। किसी पर कोई नुस्खा काम कर जाता है और किसी पर नहीं करता। अगर आपको ज्यादा ही खांसी है, तब आपने डॉक्टर से पूरा चेकअप कराकर अपना ट्रीटमेंट कराना है। नहीं तो आप इस नुस्खे से आप घर पर ही अपनी खांसी को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था वो नुस्खा जिससे आप 1 मिनट में ही घर पर खांसी से राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।